वेलकम बैक डियर स्टूडेंट। हमारा टाइपिंग टेस्ट जारी है। जी स्टूडेंट, अपना तारुफ करवाएं। जी, मेरा नाम तैयबा नवीन है और आज मेरा सेकंड टेस्ट है टोक्यो का। जी ताइबा, आपसे एक सवाल भी किया जाएगा। कोई से 3 सॉफ्टवेयर्स के नाम बताएं। इनफेस, MS वर्ड, MS एक्सेल। जी वेरी गुड। चलें आप टाइपिंग करना स्टार्ट करें। थर्टी 37। जी आपका स्कोर 50 से कम है, 40 से भी कम है। इस लिहाज से आपका 25 में से 50 नंबर।